للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويكفوا فروجهم ذلك أزكالهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويكفن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن صدق الله العظيم جب شہری صدری ویسے لے ابھی محبوب ختم نسان یفقہ قولی تمام بہنوں اور بھائیوں کو السلام علیکم آج جماعت اسلامی حلقہ خواتین 4 ستمبر عالمی یوم حجاب آ رہی آواز بھجن چھوڑ دیں اس عہد کو دہرانے کا دن ہے کہ پاکیزگی مرد عورت کی حیا اور حجاب کے نظام میں پوشیدہ ہے حلقہ خواتین جماعت اسلامی پاکستان دنیا بھر میں متاثرہ مسلم خاندانوں اور مسلمان خواتین سے اظہار یکجہتی کرتی ہے حجابی تہذیب آج ہر معاشرے کی ضرورت ہے حجاب خطرہ نہیں حجاب تحفظ ہے دنیا میں خواتین کے حقوق پر شور بلند کرنے والی این جی اوز خواتین کے حجاب کے معاملے میں جانبداری ترک کریں پاکستان میں حالیہ دنوں میں اسلام آباد لاہور اور قائد اعظم پروجیکٹ کے سامنے ہونے والے واقعات جن میں بے حیائی خواتین کے ساتھ ہریسمنٹ زیادتی اور قتل جیسے بہیمانہ واقعات اس بات کے متقاضی ہیں کہ معاشرے کو اسلام کے نظام حجاب کا پابند کیا جائے قوم معاشی بدحالی سے نہیں بلکہ اخلاقی پستی سے ہلاک ہوتی ہے دنیا حجاب کے مخالفت کی بجائے اس کی افادیت کو محسوس کرے اور مسلمان خواتین کو حجاب اختیار کرنے کا بنیادی انسانی حق دے اشتہارات اور ڈراموں میں عورت کا استحصال بند کیا جائے اور خواتین کی عزت اور احترام کی ترغیب و ترویج کی جائے ٹی وی ڈراموں میں مقدس رشتوں کے وقار اور تقدس کی پامالی کا سلسلہ فوری بند کیا جائے جماعت اسلامی نے ہمیشہ ملک میں خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے سب سے پہلے آواز اٹھائی ہے اور خواتین کی عزت و وقار کو برقرار رکھنے کے لیے معاشرے کی اصلاح کی ہے آج لمحہ فکر یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایسی نسل پروان چڑھ رہی ہے جس کے اندر اخلاقی کردار میں خرابی بڑھتی جا رہی ہے ہم جتنے چاہنے کو باہر سے کریں اصل حقیقت یہی ہے کہ ہم اخلاقی طور پر دیوالیہ ہوتے جا رہے ہیں یہی وجہ ہے کہ حلقہ خواتین جماعت اسلامی نے عالمی یوم حجاب تہذیب ہے حجاب کے عنوان سے منانے کا اعلان کیا ہے عالمی تناظر میں دیکھا جائے تو دنیا بھر میں حجاب کی مخالفت دراصل ایک کپڑے کی ٹکڑے کی نہیں بلکہ اسلامی تہذیب اور اسلامی نظرے کی مخالفت ہے عالمی یوم حجاب دراصل حجاب کے حوالے سے امتیازی سلوک کے خلاف منظم جدوجہد کے طور پر منایا جاتا ہے تاکہ دنیا کو بتایا جائے کہ حیا اور حجاب ہمارا فخر ہے ہمارا شعار ہے اس کا دہشت گردی یا پسماندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے دنیا میں مسلم خواتین کے لباس اور حجاب پر پابندی کا رویہ اسلام اور مسلمان آبادیوں کے لیے تعصب کا عکاس ہے حالیہ دنوں میں سوئٹزرلینڈ میں چہرہ ڈھانکنے کی انتہا پسندی کی علامت قرار دیا ہے جبکہ دوسری جانب سری لنکا میں قومی سلامتی کے نام پر ملک میں خواتین برقع مدارس پر پابندی عائد کی ہے اسی لیے جماعت اسلامی پاکستان وومن ونگ بھرپور انداز میں یوم حجاب منانے کا فیصلہ کیا ہے جس کے تحت عالمی یوم حجاب پر حلقہ خواتین جماعت اسلامی پورے ملک میں حجاب کانفرنسز فورم سیمینارز مذاکرے اور بڑے بڑے پروگرامات منعقد کرے گی جس میں مختلف طبقہ ہے فکر اور شعبہ زندگی کی خواتین شرکت کرے گی اس کے علاوہ ملک بھر میں جماعت اسلامی کی تنظیم اور شعبہ جات جامعہ المحسنات قرآن انسٹیٹیوٹ ورکنگ وومین کمیونٹی اسکولز نیٹ ورک کے تحت لیکچرز فورم سیمینارز اور ڈسکشن فورمز کے علاوہ پرنٹ الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے حیا اور حجاب کے طور کو بطور تہذیب
अपनाने के लिए पैगाम पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। इस वक्त हमारे साथ हमारी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी जमात इस्लामी हलका ख़वातीन पाकिस्तान सकीना शाहिद भी मौजूद है, हमारी साबिका एमएनए बिल्किस सैफ साहिबा भी मौजूद है, हमारी मरकजी शूरा रुकन जुबैदा खातून साहिबा भी मौजूद है, हमारी डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन डिप्टी डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन नायला सैयद भी मौजूद है, और हमारे साथ सादिया सैफ शुमारी पंजाब मीडिया हमारी की जिम्मेदार भी मौजूद है, और हमारी पब्लिक रिलेशन की जिम्मेदार मरकजी तालुकात आमा की पब्लिक मीडिया की जिम्मेदार शबाना अयाज साहिबा और अतिया और दीगर खवातीन जो हमारे साथ मौजूद है। हम सब इस वक्त ये मुतालबा करते हैं हुकूमत पाकिस्तान से भी कि जिस तरह से इस वक्त नस्लों की तरबियत में वालिदैन का किरदार, माशरे का किरदार और हुकूमती किरदार, ऐसा माशरा तश्कील पाए, ऐसा माशरा बने जहां पे नेकी आसान और बदी मुश्किल हो। बहुत शुक्रिया। बहुत ही अच्छा उन्होंने जो इकदाम लिया कि खवातीन चाहे पर्दा करें, चाहे फेस कवर करें, चाहे ना कवर करें, यूनिवर्सिटी में भी जा सकती हैं, वर्किंग प्लेस पे भी जा सकती हैं, तो बड़ा मस्बत इकदाम किया उन्होंने और ये पूरी उम्मत के लिए बहुत अच्छा पैगाम है। ऐसा माशा जो सिर्फ खवातीन के लिए नहीं मर्दों के लिए भी, और हया का जो ताल्लुक है उन्हीं की इज्तिमाई हया और हिजाब, वो मर्दों से पहले है। जैसा मैंने कुरान की आयत पढ़ी कि मर्दों से कह दो कि अपनी नजरें झुका लिया करें, झुका लें और अपने शर्मगाहों की हिफाजत करना। फिर औरतों से फरमाया सूरह नूर की आयत मैंने पढ़ी थी कि अपनी आंखों को औरतें झुका लें और अपने शर्मगाहों की हिफाजत करें। तो ये एक मतलब इस्लामी माशरा जो है हया और हिजाब ये मजमूई एक निजाम देता है और उसके लिए पूरी तफसील भी देता है। और जी और उसमें ये कि दुनिया की सतह पे ये 4 सितंबर यौम हिजाब, और हम देखते हैं कि मतलब वो अध्ययन वो दिन है जो मतलब हमारा तो अल्हानी दिन है लेकिन वो जो खुद जो बनाई गई है लेकिन वो भी इसकी तरफ पलट गए कि औरत को घर की तरफ वापस करो, औरत को जो है सब जो है हिजाब और हया का कल्चर आम करो। तो मेरे ख्याल में इसमें दुनिया जो है इस तरफ जा रही है। लेकिन इस आवाज में मतलब उस वक्त पैदा होगा जब इस्लामी रियासत और हुकूमतें इस मौके को अर्थी आवाज़ मदद करेंगी और इस्लामी मौके और शाह के तहफ्फुज के लिए कोशिश करने वाली बनेगी। तो हमारी गुजारिश तो ये है कि इसलिए पाकिस्तान तो कायम भी इस्लामी है, और इस लिहाज से हमें ये लगता है कि न सिर्फ ये कि खवातीन के हकूक के हवाले से मुसलमान हो रहे थे बल्कि इस्लाम जो ये जो इस्लाम है वो हमारा रियासती मजहब है, लिहाजा वो पाकिस्तान को इसमें सबसे बढ़ कर अपना किरदार अदा कर रहे हैं। मतलब ये कि जो इस्लामी ममालिक है उनके बाजार के खर्चा बकायदा जो मुताल ममालिक है तो बाजार पर या दिमाग के हवाले से काफी मदद करते हैं उनको याददाश्त के लिए आपका एहतजाज दफ्तर खाते के जरिए आप हुकूमत से दफ्तर खाते उनको ममालिक के लिए।
जिस तरह किसी को ये नहीं किया जा सकता कि उसको हिदायत करवाया जाए, तो इसी तरह किसी को इस बात का भी मजबूर नहीं किया जा सकता कि जबरदस्ती उसका हिदायत उतरवाया जाए। जबकि हमारा तो भी जैसे बताया कि इन्होंने कि दीनी पर बताया है कुरान का हुक्म ये हिदायत करना, और अगर किसी भी मुल्क के अंदर इस चीज पर पाबंदी लगाई जाती है तो हमारी शख्सी आजादी के अंदर या हमारी मजहबी आजादी के अंदर मुदाखलत है, तो इसको गवारा नहीं किया जा सकता। उसकी ना मैंने कहा कि हमारी रियासतों को इस पर आवाज उठानी चाहिए, तो हम जरूर उस पर आवाज उठानी चाहिए। बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छा सवाल है। जमात इस्लामी खवातीन इस मुल्क के लिए बड़ी रहमत है, और अल्हम्दुलिल्लाह खवातीन अगर ऐवानों में गई है और अगर ऐवानों से बाहर है, लेकिन हमेशा अपना एक स्ट्रॉन्ग रोल अदा करती रही है, और गली गली कूचे कूचे इस मुल्क को अपनी नजरिए से जोड़ने का काम, इस्लामी नजरिए से जोड़ने का अपना किरदार भरपूर तरीके से अदा करती है, और इस मुल्क में अपने आप को जवाबदेह समझती है, चाहे ऐवानों से बाहर हो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हर खातून, हमारी हर खातून, हमारा हर मर्द हजार जो है वो इस कदर मसरूफ होते हैं, इतना काम करते हैं तरबियत में, तालीम में, और मुख्तलिफ आफात में, इमदादों में, हर तरह से वो मुल्क के लिए मौजूद होते हैं, और इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जमात इस्लामी की ये क़यादत जो इस वक्त बैठी हुई है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने कारकुन को सियासत सिर्फ ये नहीं कि हम ऐवानों तक पहुंचे हम काम करें, हम फील्ड में रहते हुए भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हर कारकुन भरपूर किरदार अदा कर रहा है। और मजलूम है, हरासमेंट का शिकार है, आप इसी और पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी, पूरे उसमें शामिल हैं। बस ये कि वो लोग कुछ कहते नहीं है और हम इसको अच्छा नहीं समझते। हमारा कल्चर, हमारे मर्द की जिम्मेदारी क्या है? हया, हया ओट को कहते हैं कि वो हर औरत से हया करे। अब रिजाल कवामून अला निसा, मर्द जिम्मेदार है हर और अपने रिश्तेदार की और गैर औरतों की भी निगहबानी की, हिफाजत की, अपनी रिश्तेदार औरतों की कफालत की, उनकी हिफाजत। तो अगर हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में सेक्सुअल हैरेसमेंट का है, पाक का वाकया है, ये मुकदम का, इंतहाई दुखी है हमारे दिल से कि एक औरत के साथ उसको सिर्फ ये कि वो हाथ नहीं उठा सकती, वो मुकाबला नहीं कर सकती, और ये पूरा हुजूम, इसको शऊर देना, इसको तालीम देना, ये किसकी जिम्मेदारी है? अस्मत रवैये अख्तियार किए जाए तालीमी निजाम में, रियासत की फर्ज है, मर्दों का तो फर्ज है ही है कि अपनी आंखें भी नीची करें और उनकी हिफाजत भी करें, वो वहां से हट नहीं सकते, छह गाय का तो उसको हरास करें, तो उनको शऊर देना और इनकी तालीम और तरबियत करना, वरना ये हुजूम किसी काबू में नहीं आएगा। हम अपने वालिदैन भी और इसके बाद इदारे भी, लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी मीडिया की भी, मीडिया भी मस्बत रवैये अख्तियार करे। अपने ड्रामों को पहले भी ड्रामे देखते थे, ऐसे नहीं होते थे, तो प्लीज हमारी ये रिक्वेस्ट है कि इनको शऊर देना, इनको तालीम देना, इनको हुजूम ना बनाए, भीड़ ना बनाए, बल्कि इनको एक हमारे 67% जो जवान है
उनको एक मजबूत उससे लेकर आया, उनके रोजगार का, उनकी तालीम का बंदोबस्त किया जाए, उनकी अखलाकी तरबियत का। खाली एक फर्द नहीं है बल्कि तमाम मर्द इसके जिम्मेदार हैं, औरतें अगर हैं लेकिन मर्द इसके सबसे ज्यादा जिम्मेदार हैं। अफगानिस्तान की नई हुकूमत ने खवातीन को उनके तमाम हकूक देने का ऐलान किया है, तो क्या जिस तरह जमात इस्लामी हल्के खवातीन नस्ल है पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में भी खवातीन की ऐसी इस्लामी तहरीक मुनज़्ज़म नहीं होनी चाहिए? इंशाल्लाह जरूर, अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी एक आलमी तहरीक है और जमात इस्लामी हिंदुस्तान में भी, जमात इस्लामी मिस्र में भी, जमात इस्लामी श्रीलंका में भी, अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह हम लोग मौजूद हैं और अफगानिस्तान में भी इंशाल्लाह खवातीन जो है मुनज़्ज़म तरीके से कहीं पे भी, अगर आप देखें अगर कहीं कामयाबी मुसलमानों को हासिल हुए उसके पीछे एक मजबूत खातून का हाथ होता है, तो वहां पे भी मुनज़्ज़म तरीके से तहरीक उठेगी और मुनज़्ज़म तरीके से पूरे मुल्क के अफगानिस्तान की खवातीन को न सिर्फ अफगानिस्तान में बल्कि आलमी सहकार में भी, जहां पे भी हो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसों में गए हैं वहां पर अफगानिस्तान की इस्लामी तहरीकों की खवातीन मौजूद रही है और इंशाल्लाह हमेशा मौजूद रहेंगी। बहुत अच्छा सवाल है। देखिए बहुत सारी खवातीन जो बहुत नेक नफ्स हैं, जो बहुत साले हैं, हम लोग खुद जहाँ पे भी बैठे हुए बहुत सारी साले खवातीन, पूरी मुल्क की खवातीन में अल्हम्दुलिल्लाह सालियत मौजूद है और हमसे ज्यादा है। ये एक शहर है अल्लाह का, ये अल्लाह का एक हुक्म है जिसको हम कर रहे हैं। बहुत सारी खवातीन होगी जो इसकी जगह और चीजों को कर रही होगी और इंशाल्लाह ये खतरा खतरा जो और खवातीन और चीजों को उठाती है, हमने इसको उठाया है और दीगर जो इस्लाम की सारा जो एक निजाम है उसको उठा रहे हैं। तो तमाम मुल्क की खवातीन हम सब एक हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की खातून बहुत सालियत के साथ अपनी नस्लों की तरबियत, अपने कौम के तरक्की के तरक्की पे एक जगह पे पहुंचाने के लिए खवातीन पाकिस्तान अपना भरपूर किरदार कर रहेगी और हम यहाँ पे पूरे पाकिस्तान की खवातीन की नुमाइंदगी कर रहे हैं। जमात इस्लामी पाकिस्तान पूरे मुल्क की खवातीन की नुमाइंदा जमात है और चाहती है सामने दी जाए हमारा ये पैगाम और दूसरे निसाब में अखलाकी तरबियत का बंदोबस्त किया जाए, कुरान और सुन्नत को डाला जाए और इसको हम देखना चाहते हैं। जब तक आप लटकाएंगे नहीं चार लोगों को नहीं हर होता। हम सिर्फ शोर मचाते हुए